एक बार क्या हुआ, एक छोटे बच्चे ने पैसों का पेड़ लगा दिया। कुछ दिनों में इतना बड़ा हो गया कि उसमें पैसे हो गए। फिर बच्चा जब भी आता और कार्य के लिए पैसे बीन कर ले जाता। पर एक दिन चालाक लोमड़ी ने बच्चे को पैसे उठाते हुए देख लिया। फिर एक दिन चालाक लोमड़ी आई और उस पेड़ के सारे पैसे ले गई। फिर बच्चा रोने लगा। फिर दो बंदर आए बच्चे के पास। बच्चे से पूछा, क्या हुआ? बच्चे ने कही, लोमड़ी मेरे सारे पैसे ले गई। बंदर बहुत ही गुस्सा हुए। फिर लोमड़ी से सारे पैसे छुड़ा लिए और उस बच्चे को नाक के दे दिए। फिर भी बच्चा खुश नहीं हुआ, क्योंकि तुमने लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है और अपने दोस्तों को शेयर भी नहीं किया।